ट्राई कीजिए। आप इसको रोटी के साथ भी ट्राई कर सकते हैं और चावल के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये रेसिपी बहुत ही इजी है, आप बनाइए घर पे और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। और हाँ, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन में दबा के ऑल कर दीजिएगा ताकि हमारे जो नेक्स्ट रेसिपी है वो आपके नोटिफिकेशन में आ जाए। तो अब सब लोग खुश रहिए, आपके घर में अच्छा रहिए। जय हिंद।